हेलो लिसनर्स, आप सुन रहे हैं यादें विद अंजू, पोएट्रीज एंड स्टोरीज जो आपको आपसे मिलवाती हैं। आज की स्टोरी का नाम है मेरा शहर। दिल बेचैन हो रहा था, बहुत बेचैन। जिंदगी से यादों का अजीब सा रिश्ता है, अच्छी हो या बुरी कभी भी आ जाती है। जब जब लगता है कि हम सब भूल रहे हैं, तब तब यादें किसी शरारती बच्चे की तरह आके हमें गुदगुदा जाती हैं, हमें रोक लेती हैं उसी जगह। ये मेरे शहर का रास्ता था, वहां जहां मैं रुकना चाहती थी पर रुक नहीं पाई थी। किसी के इंतजार में न जाने कितने ही मौसम गुजार लूं, पर किसी से मिलने जाते वक्त समय काटे नहीं कटता। वो रास्ता, वो गलियां, वो मोड़, वो मौसम कभी कुछ भूलने ही नहीं देते। ये फीलिंग ये फीलिंग वो लोग नहीं समझ सकते जो अपने ही शहर में जीवन भर रहते हैं। अपने बचपन और अपने जवानी में बिताए हुए लम्हों वाले शहर के हर चीज से रिश्ता होता है। अपनी गली के हर घर की यादें होती हैं, उसकी बनावट, उसके रंग याद होते हैं। अपने शहर का सबसे बड़ा मंदिर, जहां हम हमेशा चले जाया करते थे। मंदिर के सामने फूल, नारियल बेचते हुए दुकान वाले, कुछ मांगते और दुआएं बांटते लोग हरदम याद रहते हैं। मंदिर मंदिर की वो पहली सीढ़ियां जहां हम साइड में अपनी चप्पलें, जूते उतारा करते थे। मंदिर की घंटियां, गलीचे, खुशबू आज भी याद है मुझे। मंदिर की धूप, अगरबत्ती का धुआं उसी दौर पे आपको लाके खड़ा कर देता है जहां हाथों में घंटियां नहीं आती थी और पूजा से ज्यादा प्रसाद पर ध्यान होता था। हाथ इतने छोटे हुआ करते थे कि हरदम कुछ ना कुछ उससे गिर ही जाता था। और हाँ, गिर ही तो गया। वक्त, वो वक्त, मेरे शहर में बिताया गया हर एक खूबसूरत वक्त। मंदिर के बाहर वाला मार्केट, जहां हम पूजा के प्रसाद को खाते खाते आगे जाके वहां पे चाट गुपचुप खाया करते थे। पता है आपको, बहुत दूर है मेरा शहर, बहुत लंबा रास्ता तय करना पड़ता है वहां पहुंचने में। अभी ट्रेन से उतरकर लग्जरी बस में एक सीट बुक की थी और सीट से ऊपर अपना हैंडबैग सेट रखते हुए बस बैठ गई थी आगे का रास्ता सुकून से बिताने के लिए। दिल में गुदगुदी भी थी कि ये रास्ता और ये शहर मुझे आज फिर खींच ही लाया। फिलहाल तो याद आ रही थी बहुत सारी यादें। शहर तो बहुत दूर था, अभी रास्ते भर तो कई छोटे छोटे शहर और छोटे छोटे गांव आने थे, खेत खलिहान आने थे, पेड़ पहाड़ आने थे। फिजा में बहती यादों की सरगोशी और मन की खुशी के साथ बस तेजी से आगे बढ़ रही थी। मैं खिड़की के बाहर टकटकी लगाए देख रही थी। इतने लंबे रास्ते में बीच बीच में पड़ती बारिश की फुहार रास्ता धो रही थी, चमका रही थी। चलती बस में खुलती खिड़कियों से आती फ्रेश एयर यादों को हवा देकर सुलगा रही थी। रोड के दोनों तरफ लगे पेड़ मुस्कुरा रहे थे मेरे आने पर। आसमान में बिखरे रुई के टुकड़े थोड़ा थोड़ा झांकते और फिर छुप जाते। रास्ते भर थोड़ी धूप, थोड़ी छांव, थोड़ी बारिश, मानो मेरी जिंदगी के सफर को बयां कर रही थी। ये वाली फीलिंग, ये वाली मेरी अपनी वाली फीलिंग है। ये मेरी अपनी थी, केवल मेरी, जिसमें कोई और नहीं था। कोई और नहीं समझ सकता इस फीलिंग को। अपने शहर से दूर रहने का दर्द वो नहीं समझ सकता जो वहां बसा हुआ हो। अपने शहर से दूर रहने वाले लोग ही इस फीलिंग को समझ सकते हैं। आज इतने साल बाद इस सफर में पता चला कि रास्ते के कुछ पेड़, कुछ पहाड़ तो आज भी वही हैं। मैं बदली हूँ, समय बदला है, पर ये तो नहीं बदले। कुछ दुकानें अभी भी हैं यहाँ पे, कुछ के बैनर अब चेंज हो गए हैं, कुछ बड़े हो गए हैं, कुछ कलरफुल हो गए हैं, कुछ स्टॉपेज पे गाड़ियां अब भी रुकती हैं, कुछ स्टॉपेज पे नहीं रुकती हैं, कुछ स्टैंड चेंज हो गए हैं, कुछ बस स्टॉप बड़े हो गए हैं। समतल चपटी रोड के साथ साथ न जाने क्या क्या चल रहा था। मेरी यादें, पुरानी बातें, कुछ पेड़, कुछ पत्ते, कुछ गड्ढे, कुछ हवाएं। रास्ते की ऊंचाई और ढलान पेट में गुदगुदी पैदा कर रही थी। आंखें सारा रास्ता दिल में कैद कर लेना चाहती थी, मानो अब न जाने कब देखने को मिलेगा ये नजारा। आगे की सड़कों में कुछ पानी भरा था, खेत खलिहानों में नमी थी, हवाओं में ठंडक थी। हाँ, यहाँ अक्सर बारिश हो जाया करती थी, अक्सर उस वक्त जब मैं यहाँ रहा करती थी। चलती बस में मुझे दिख रहा था कि कुछ लोग रास्ते के साइड से गुजर रहे थे, कुछ गांव की बस्तियों में बच्चे पेड़ों के नीचे खेल रहे थे। ये अब हमारा दौर नहीं था ना, नहीं तो हम भी खेलते। रास्ते में दिखती हुई कुछ दुकानों में कहीं कहीं भीड़ थी, कुछ दुकान वाले ऊबते नजर आ रहे थे। रास्ते में, बस में मिलने वाला हर एक चेहरा मैं गौर से देख रही थी, पता नहीं क्यों।
सब अपने लग रहे थे, सबसे कुछ कहना था मुझे और सबको मुझसे कुछ कहना था, ऐसा लग रहा था। सब मेरे आने पे खुश थे मानो, क्योंकि आज मेरा दिल खुश था। ये हैप्पी हैप्पी वाली फीलिंग मैं बयां ही नहीं कर सकती। मुझे आज वहां जाना था जहां से मुझे कभी जाना ही नहीं था, पर जाना पड़ गया। वो शहर जिसे मेरे पीछे की कई पीढ़ियां जी चुकी थी, पर जो शहर मेरी किस्मत में नहीं था। यहाँ के समोसों को याद करके आज भी मेरे मुंह में पानी आ जाता है। यहाँ की रिमझिम के बारे में सोचकर मन भीग जाता है। यहाँ की धूप के बारे में सोचते ही मेरे पैर जलने लगते हैं। हर मौसम को फील किया है मैंने इस शहर में, हर फीलिंग को फील किया है मैंने इस शहर में। इस शहर की, मेरे मोहल्ले की उस गली में न जाने मेरी साइकिल से मैं कितनी बार गिरी थी। यहाँ के थिएटर, कुछ फिल्में भी देखी थी और रेस्टोरेंट में बैठकर डोसा इडली का ऑर्डर भी किया था। यहाँ के कागज के फूलों की खुशबू, बहती नदी, ऊंचे पहाड़, मानो सारे रास्ते पूछ रहे थे मुझसे, तुम्हें याद नहीं आई हमारी? और मैं मुस्कुरा कर उन्हें बता रही थी, आई ना, बहुत याद आई तुम्हारी। अपने शहर में पहुंचने से पहले कई शहरों और गांवों पे मेरी नजर पड़ी। सब मेरे लिए अपने थे। अपना शहर आखिर अपना ही होता है। वो शहर कभी पराया था ही नहीं, और ना ही 8-10 साल बाद, और ना ही 50-55 साल बाद होगा। अरे एक और बात बतानी थी आपको। वो स्कूल जहाँ पहला प्यार हुआ था मुझे, जहाँ क्लास की खिड़की से झांक झांक कर किसी को देखने की आदत कब हो गई थी पता ही नहीं चला था। स्कूल की पार्किंग स्टैंड में अपनी साइकिल को स्टैंड करने से पहले नजरें उसकी साइकिल को ढूंढती थी। और आज भी मेरी नजर मेरे शहर के उस रास्ते पे मेरे कदमों के निशान ढूंढती है। मेरा शहर तो बदल बदल कर भी मुझे बदल नहीं पाया आज भी। अरे यहीं से तो एक रास्ता ऊपर की तरफ जाता था, जहां से लगता था कि सूरज ढल गया। पहली नजर का वो पहला प्यार मेरा शहर कैसे भूल सकता है। हाँ, किसी के इंतजार में सुबह से शाम कर लेने वाला शहर, किसी के इंतजार में धूप से छांव कर लेने वाला शहर, ये मेरा शहर। यही की आर्चीज गैलरी से पैसे बचा बचा कर ग्रीटिंग कार्ड खरीदे थे मैंने, और कभी बड़ा सा टेडी बियर या वो छोटी सी 2 डॉल जो अपने झूले पे झूलती कुछ सोचती रहती थी। मेरे ही शहर में मेरे घर के पीछे छोटी सी गली, जिंदगी में पहली बार उससे मिलने आई थी मैं सबसे छुप के, या कह सकते हैं किसी को बिना बताए। उसे अपने हाथों से बना हुआ, कढ़ाई किया हुआ, उसके नाम के पहले अक्षर वाला सफेद रुमाल देने। कितनी जल्दी में थी मैं उस दिन। ओ माय गॉड, कोई देख लेता तो क्या सोचता उस दिन कि मैं गर्मी की दोपहर में धूप में रोड के साइड में खड़ी होकर किससे बात कर रही हूँ। उस दिन वो चिलचिलाती धूप भी कितनी ठंडी थी, सच। और अब तो एसी के सामने भी सुकून नहीं मिलता। बिना कारण ख्वाबों में उलझे रहना मेरी पुरानी आदत है, पर आज कितना अच्छा लग रहा है सब कुछ। खिड़की से आती बारिश की बूंदें, हवा और तीखी धूप भी मेरी ही शक्ल दिखाता मुझे ये खिड़की का आईना कितना अच्छा लग रहा है। पर्दे लगाकर आंखें बंद करके जब बैठी तब भी चेहरे पे चमक थी कहीं पहुंचने की। रास्ते के कई लोगों को मैंने उलझते हुए, आपस में लड़ते हुए देखा। थोड़ा साइड हो जाओ भाई साहब, आप अपना सामान सही जगह रखिए, ये मेरी सीट है। इतनी देर से खड़ा करके रखा है भाई, गाड़ी आगे बढ़ाओ, अब कितनी देर और है? कितनी जगह रोकोगे ये गाड़ी? गाने तो अच्छे बजाओ यार, अपने बच्चे को संभालिए, मुझे आगे की सीट दिलवाइए, और न जाने क्या क्या। पर मुझे बस मजा आ रहा था। न जाने क्यों सबके चेहरे पर थी मैं, किसी और ही दुनिया में थी आज तो। मुझे किसी की लड़ाई झगड़े से कोई मतलब ही नहीं था। जैसे जैसे मेरा शहर करीब आ रहा था, चेहरे पे मुस्कान और दिल में धक धक बढ़ रही थी। किसी एक खास से मिलना नहीं था मुझे, बस अपने शहर में पहुंचना था। सब अपने अपने लग रहे थे मुझे, भले ही मुझे कोई नहीं पहचानता था। आंसू? अरे अभी आंसू क्यों आ रहे हैं? ये पता नहीं, शायद इसे ही खुशी के आंसू कहते हैं। बस अब हॉर्न देती बस शहर में आ चुकी थी। अपने रुमाल से अपने आंसुओं को पोंछते और खिड़की के शीशे में जरा करीब से अपने आप को देखते हुए मैं शहर को महसूस कर रही थी। मैं यादों की गलियों से निकलकर अब सच में अपनी गली में जाने वाली थी। अरे ये चौराहा तो कितना चेंज हो गया, कितनी बड़ी बड़ी मूर्तियां लग गई हैं यहाँ। पहले ऐसा नहीं था। शहर में अब गाड़ियों का शोर साफ साफ सुनाई दे रहा था।
रात हो चुकी थी। शहरों में, घरों में, मार्केट में और रोड के साइड में लाइट जल चुकी थी। सारा रास्ता जगमगा रहा था, मानो मेरे आने की खुशी थी। लंबे सफर पे कभी-कभी यादें थकान ला देती हैं, पर कभी-कभी यादें सफर का सच्चा साथी बन जाती हैं। मुस्कान लाती है, नजरों में भी और दिल में भी। तेज चलने वाले मेरे मन को अब सुकून था। मैं अब मेरे शहर में खड़ी थी, हाथों में हैंडबैग और अपने सूटकेस को संभालती। मैं अपनी यादों वाली गली में नहीं, अपने शहर की गली में थी आज।